हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अनस। और अगर आप लोग सक्सेसफुल वॉच वीडियो करते हो तो यार आपकी मेहरबानी होगी। और अगर आप ये साउंड अपनी वीडियोस में यूज़ करना चाहते हो तो ये साउंड आप नहीं कर सकते, बट ऐसे साउंड में विदाउट कॉपीराइट के आपको दे सकता हूँ। अगर चाहिए तो कमेंट में बता दो प्लीज। बात कर सके मुंबई पे राज करता हूँ राज क्या? अरे पकड़ने की बात छोड़, अब उनको कोई टच भी नहीं कर सकता।